Hi everyone, so I have got a few things from Homebox and this is my first time. This is just like Amazon. So I'm going to give you a review how the things are. I have not opened it yet. As you can see the ceiling, everything is packed. So it's just like Amazon. Homebox, many people think to order whether we have to order it from it or not. I was also in dilemma. So just see how the things are. So I'm going to unbox it. Okay, so let's see all the things. Okay, the packing is nice. I have ordered some home stuff, like home related, everything related to kitchen, decor, everything will be available here. So they have given some airbags for the things not to get damaged while transporting. So good amount of airbags, and these are the things. Wow. So first let me show you the airbags they have given. See this huge amount, so the things are not spoiled. And then let me show you the things I have bought, few things, not many, and this is the first among them. This is only 7 dirhams. Can you believe it? Only 7 dirhams. I thought the price is very less, so shayad purana aisa kuch hoga ya fir chota hoga, but it's really nice. Dekhi carpet kitna pyara hai, colorful bhi hai aur ye shady itna ye bhi hai, material bhi bahut acha hai. This is only 7 dirhams. I just can't believe it. Wow, better than Amazon. Amazon mein aise wale carpets the hi nahi, to mujhe mushkil se Homebox mein mile the. It's really nice. I have ordered 2 carpets of this kind. So you see these 2 other carpets. It's really nice. The material is perfect. It's really smooth. Can be used at home. Contrasting colors hai. It will give the colorful look. It's only 7 dirhams. Ye do milake mujhe 14 dirham hue the. So let's see the next thing. Now this is a wallpaper which I ordered, which says the message is keep calm and eat a cake. तो ये wall पे हम लोग लगाने वाले हैं, sticker है ये. तो जब हम लगाएंगे after application, I will just take a video. And all the applications I will put in the end of this video. तो ये हम लगाने के बाद ही हमें पता चलेगा. But the packaging for the sticker, unlike जो Amazon में मुझे stickers मैंने order किए थे वो roll के type में मिल रहे थे, ये भी roll है, but roll के भी अच्छा packaging किया हुआ है इस तरह के polythene sheet में. So the sticker is stable. It's really nice. और ये एक और भी मैंने sticker order किया है, ये इस तरह के format में आता है, तो बच्चों की height आप इसमें check कर सकते हैं. Sorry, इस तरह का है. हाँ, बच्चों की height आप इसमें check कर सकते हैं. Like here you can see the numbers and all. I don't know exactly how. तो ये लगाने के बाद ही समझ में आएगा. तो ये हाइट है 70, 80 सेंटीमीटर, 90 सेंटीमीटर. तो 2 साल का बच्चा जो है बेसिकली 70, 75 सेंटीमीटर कुछ होना चाहिए. तो ये पूरा स्टिकर मॉडल है, ये भी सेम इस तरह के पॉलीथिन कवर में दिया हुआ है. तो ये भी लगाने के बाद इन द लास्ट ऑफ द वीडियो आई विल पुट द एप्लीकेशन ऑफ दिस 2. ओके, और इसका रेट भी था दोनों का, एक था 15 दिरहम का और एक 12-13 दिरहम का. ओवरऑल जो मैंने ये ऑर्डर किया है, ये सारी चीज़ें मुझे 102 दिरहम्स में आ गए हैं. 102 मतलब के 2000 में, इंडिया के 2000 में ये सारी चीज़ें मुझे आ गई हैं विद द बॉक्स. ऑफ कोर्स ये बॉक्स तो बहुत यूज़फुल रहेगा टू ट्रांसपोर्ट द थिंग्स. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट थिंग विच आई ऑर्डर्ड. ओके, दिस इज़ द वॉल के पीछे जो लगाते हैं, रीयूजेबल वॉल स्टिकर है ये. तो ये बेड के पास, बेड के पीछे आप लगा सकते हैं. ये फॉइल टाइप का है, लाइक कार्डबोर्ड टाइप का है. तो मेरा बच्चा बहुत ज़्यादा घीस देता है, लाइक स्क्रैचेस कर देता है. तो विदाउट स्क्रैचेस आई गॉट दिस वन. आई थिंक दिस इज़ ओनली 4 शीट्स. या आई थिंक दिस इज़ ओनली 4 शीट्स, बट लेट्स सी ये कैसे जाता है. ये भी मैं लगाने के बाद आपको बताऊँगी. इस तरह से आता है ये वॉल पर लगाने के बाद, इस तरह से आता है. आफ्टर एप्लीकेशन लुक विल बी लाइक दिस. सो दिस इज 70 बाई 70 सेंटीमीटर. तो शायद मुझे दूसरा भी इसका लेना चाहिए था, बट इट्स ओके, लेट्स सी हाउ इट गोस. तो ये भी रेट था 12-13 दिन का ही अराउंड था. एंड नेक्स्ट थिंग इज दिस एंटी स्लिप मैट. ये मैंने किचन के लिए मंगवाया था. ये था 9-10 दिरहम्स में. तो ये देखते हैं ओपन करके कैसा है. वाओ, लेट्स सी दिस. ये भी फॉइल में ऐसे बना हुआ है, तो ये जाली टाइप का ऐसा फॉइल में है. यू हैव टू प्लेस इट टू द फ्लोरिंग ऑफ किचन. मैट के ऊपर भी आप डाल सकते हैं, कुछ आपका मैट है उसके ऊपर डाल सकते हैं ताकि स्लिपरी ना हो, वी कैन स्टैंड फर्म एंड यूज़ इट. और ऑल्सो द अदर थिंग इज ऑल्सो यू कैन यूज़ इट फॉर प्लेसिंग द यूटेंसिल्स. जो वेजल्स हैं वो आप इसके ऊपर रख के सर्व कर सकते हैं या फिर डाइनिंग टेबल पे भी डाल सकते हैं. तो इसके मल्टी यूजेस हैं. इट इज़ मेड इन चाइना है ये, मेड इन चाइना.
और ये दूसरा भी मैंने एक मैट मंगवाया है। एक्चुअली रमज़ान था तो ऑलरेडी 2 साल से जो हमारे घर में मैट्स थे वो पुराने हो गए थे, तो मैंने सारे फेंक दिए। अब ये सारे न्यू मैट्स मैंने मंगवाए हैं, क्योंकि ऑलरेडी कोरोना वायरस है तो मैट्स आप ज़्यादा रीयूज़ ना करें, 1-2 साल ओके, बाद में उसे थ्रो कर दीजिए और नए से लेके आइए। ये भी मुझे पड़ा 6-7 dirhams का। ये देखिए इसका मटेरियल खोल के देखते हैं कैसा है। जस्ट वाव, आई कांट इमेजिन। देखिए ये भी 6-7 dirham में आ गया था। बाथरूम मैट है ये, बेसिकली बाथरूम के बाहर आप प्लेस कर सकते हैं या तो फिर कैजुअल हॉल में या फिर कहीं भी आपके आपके कन्वीनियंट के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। द मटेरियल इज़ रियली रियली स्मूथ एंड नाइस, बहुत अच्छा है मटेरियल इसका। जस्ट 7 dirham है, आई कांट बिलीव। मैं बहुत डर रही थी होमवर्क से मंगवाने के लिए, बिकॉज अमेजोन इज़ द वन विच वी ऑर्डर बेसिकली, तो आई एम वेरी हैप्पी विद द होम बॉक्स इवन मोर देन अमेजोन। जस्ट लव द मैट्स मटेरियल, इसमें जो इन्वेस्ट किया है 7-7 dirham में, इतना प्यारा मटेरियल, इतना प्यारा क्लॉथ हमें मिल रहा है। एंड दिस इज रेडियम स्टिकर, इस तरह के होते हैं ये, तो ये भी हमें एप्लीकेशन वॉल के ऊपर एप्लीकेशन होता है ये, तो ये भी मुझे पड़ा था 4-5 dirhams का ही, ज़्यादा नहीं। तो ये भी लगाने के बाद एप्लीकेशन आई विल पुट इन द लास्ट ऑफ द वीडियो। एंड देन फाइनली ये किचन का, सो दिस इज द पिलर, आई गॉट इट फॉर 7 dirham एज वेल, 7-8 dirham। रेट्स मुझे उतना परफेक्टली याद नहीं है बिकॉज वी ऑर्डर्ड ऑल इन बल्क, उसमें ये लोग समरी नहीं दिया है इन्होंने रेट्स का। एंड दिस इज़ वन थिंग आई गॉट, दिस इज़ फॉर 25 dirhams, स्टेनलेस स्टील कुकवेयर है ये। Nowadays आप जानते हैं कि कुकवेयर बहुत तरह के आते हैं, लाइक ग्रैनेट, सेरामिक, बहुत सारे, बट स्टेनलेस स्टील इज़ होप्ड टू बी द बेस्ट एंड गुड फॉर हेल्थ। इसका बॉटम बहुत थिक है और मैं ऑलरेडी इसमें कुकिंग कर रही हूँ एंड आई एम हैप्पी विद दिस कुकवेयर 100% ऐसे कुछ, तो आई एम वेरी हैप्पी विद द सर्विस। सो नेक्स्ट टाइम आई विल ऑर्डर कुकिंग यूटेंसिल्स जो मुझे चाहिए। सो थैंक यू सो मच होम बॉक्स, एंड दिस इज़ नॉट स्पॉन्सर्ड, इट्स ऑल पेड बाय माय मनी ऑन, ओके, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। नाउ लेट्स सी द एप्लीकेशंस। द मैट्स आर पुट वन इन द रूम एंड वन इन द हॉल एंड वन इन द किचन, एंड दिस इज द मेश मैट, एंटी स्लिप मैट। And there goes the sticker. Even though it's not perfectly even, we tried to apply it 100% to our best. I know the alignment is not too good. And this is the sticker. Actually, you can see the surface, the whole wall. My son has drawn a lot with crayons. तो उसके ऊपर हमने स्टिकर लगा दिया है क्योंकि उन क्रेयॉन्स को मिटाना नामुमकिन हो गया था। हमने ऑलरेडी पेंट 3-4 दफ़ा हमने पेंट ऑलरेडी मार दिया है, बार बार हम पेंट मारेंगे, कितना मारेंगे। सो यू सी जस्ट आई अप्लाइड द स्टिकर्स ओवर दैट सो दैट द लुक इज नॉट स्पॉइल्ड एंड यू डोंट फील बैड। एंड दिस इज द मॉर्निंग टाइम, इट लुक्स रियली एफिशिएंट विद द इकिया फ्लावर, इकिया प्लांट विच आई गॉट, एंड दिस इज द रेडियम स्टिकर वी हैव। I have kept all the crayon markings of my son, जो crayon से उसने खींच दिया है वो ऐसे ही हमने रख दिया है, उसके ऊपर बस हमने स्टिकर ऐसे लगा दिया है। This is one good way to keep the memories but enrich it with happiness, not spoiling it, not hiding it completely. तो हमने इसे hide नहीं किया।